हेलो एवरीवन, मैं हूं सुतपा। वेलकम बैक टू माय चैनल। हम सभी जानते हैं कि बाहर का क्या हालत है, सिचुएशन क्या है बाहर। और ऐसे ही हालत में जब हम लोगों को सर्दी खांसी या जुकाम हो जाती है तब बहुत टेंशन हो रही है। तो इसीलिए मैंने सोचा क्यों ना मैं एक इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक बनाऊं। आप सब लोग बनाते होंगे घर में, तो आज मैं बनाने वाली हूँ काढ़ा। तो चलिए देख लेते कैसे बनाते हैं। तो काढ़ा बनाने के लिए हम यूज़ करेंगे यहाँ पे तुलसी के पत्ते, दालचीनी, अदरक, लौंग, काली मिर्च, लेमन। यहाँ पे मैंने ले लिया है 3 कप पानी, ताकि हम लोग 3 जन हैं घर में, तो इसलिए 3 कप पानी का मैं बना रही हूँ काढ़ा। ये जो है अभी अच्छे से क्रश हो चुकी है। अभी हम पानी में इसे मिक्स करेंगे। पानी भी ऑलमोस्ट बॉईल हो चुका है। अभी हम इसमें ऐड कर देंगे ये मिक्सचर। डाल देंगे इसमें तुलसी के पत्ते और इसे 5 मिनट के लिए बॉईल होने देंगे। अभी 5 मिनट हो चुका है और ये कढ़ा भी अच्छे से बॉईल हो चुका है। अभी मैं स्ट्रेनर की मदद से इसे छान लूंगी। अभी मैं इसमें ऐड कर दूंगी थोड़ा सा सॉल्ट टू टेस्ट। Adding lemon into it. Honey. अभी शाम के चाय के बदले में हम लोग पीने जा रहे हैं ये। तो आप भी बनाइए और पीजिए और अपनी इम्यूनिटी को बढ़ाइए। तब तक के लिए बाय बाय। मिलती हूँ एक नए वीडियो के साथ। और हाँ, प्लीज़ डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब टू माय यूट्यूब चैनल एंड शेयर माय वीडियोस विथ योर फैमिली एंड फ्रेंड्स। एंड नीचे दी हुई जो बेल बटन है उसे भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा, ताकि मेरी दी हुई हर एक वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको जल्द से जल्द मिल जाए। बाय बाय।